द्वितीय श्रेणी विज्ञान बही गृहपालित पशु विषय में पढ़ा। गृहपालित पशु क्या कहुए ना जो पशु मान आम घर रखी पालन करूँ गृहपालित पशु कहुए। क्यों पशु मान घर रखी पालन करूँ ना गाई छेली कुकुर बिलेई मेंढा एम घर रखी पालन करूँ। कुकुर कुकुर हूँ एक विश्वासी प्राणी। कुकुर आमको चोर दारू रक्षा करे और आम घर जगे। कुकुर उपर आम बहुत विश्वास करते तेणु आम कुकुर को घरे पालन करूँ। गाई गाई क्षीर आम छेना लहुणी तैयारी हुए। गाई को आम छेना लहुणी पाऊ क्षीर पाऊ। मेंढा मेंढार लमर आम पशम पाऊ। छेली छेली एक निरीह प्राणी। छेलीर मांस को आम खाऊ और छेलीर क्षीर पीले देह सुस्थ रहे और सब रोग दूर हो जाए। बिलेई बिलेई एक मूषा मान को दाउर आमको रक्षा करे। मूषा मान जो लुगापटा काटि दियंती से दाउर आमको बिलेई रक्षा करे। तेणु आम यही सब पशु मान को घरे रखी पालन करूँ। तेणु यही सब पशु मान को गृहपालित पशु बोली कहा जाए। धन्यवाद। Thank you so much for watching our video. Please don't forget to like, share, subscribe and press the bell icon for latest updates on Swami Vivekananda ideologies and our Shri Vivekananda Vidya Mandir group of institutions.